माय राम। उसके बाद से ही मैं लाइव आना शुरू करी हूँ। हाँ सोया को जब तक गिफ्ट नहीं आएगा ना तो पार्टी नहीं मिलेगी। अरे नेहा मेरे को आपका आईफोन बर्थडे, दे दो रे गिफ्ट में। नेहा आपका मेरा बर्थडे कब है? 26 मार्च। आपका तो नहीं अरे होगा। बहुत मैं लंबा और अलका बची आने वाले। हाँ मेरा तो अभी सही। बहुत दूर है। अभी अभी ओके निकला ना। भैया। ओके गुरविंदर जी आ जाना छुट्टी लेके। गजरोला केएफसी में पार्टी चलेगी। हाँ आईफोन लेके आना सोया तो मैं पार्टी दूंगी केएफसी में पक्का। बेचारे देखना बंद कर देंगे लाइव। सचिन सर जय ऐसे ऐसे गुरु। काम नहीं चलेगा। मुझे तो गिफ्ट चाहिए अच्छे खासे। आप ऐसा ही हो। 1 जुलाई तक ना ये लोग लाइव लाइव में आना छोड़ देंगे। 2 जुलाई को आएंगे सबके सब। मैं मैं भी मैं आएंगे। एक चुटकी एक बुखार और को बर्थडे एक विश करने छोटी तो सी बुखार आएंगे, को जब लेकर बोलेंगे टेंशन भाई आ रही है गिफ्ट पुलिस का में। है, फिर नहीं और फिर भी आएंगे। इतनी टेंशन लेती है। हम तो जंगल में रहते हैं हमारे पास तो कोई सुविधा नहीं है ऐसी। फिर भी हम टेंशन नहीं लेंगे मरना भी इस वतन के लिए। क्या बोल रहे हैं? इतना लंबा चौड़ा कौन दे दिया है मैसेज? भैया ऐसी बात नहीं है। सबको प्रॉब्लम होती है। गर्ल्स एंड बॉयज में धरती आसमान का अंतर होता है ना। इसलिए लड़की की हजार प्रॉब्लम होती है अभी अब ये आएगा जंगल मैसेज में। सबका नहीं, कि वैसे अभी तो जंगल में जगह आईफोन तो बराबर नहीं आ होती है। सकता। जंगल से जड़ी बूटी तो आ सकती है। जुकाम हो जाता है हमें, कभी इसको कुछ ब्लॉक जल्दी करो जल्दी नालायक में। को। बदतमीज। इसे मक्कार को ब्लॉक करो। दुष्ट कहीं जो बदतमीज मिल जाए आदमी। आईफोन 13 वो ले लेना। कौन है? हाँ बिल्कुल बिल्कुल ले आओ बच्चा। आईफोन 13 भैया मेरे लिए ऑर्डर कर दो। सब लोग 10-20 तो भेज दियो। दुकान रख लेगी वो। हाँ, हाँ सही बात है। आईफोन तो लूंगी मैं बहुत जल्दी। अच्छी बात है। 13+ लेना फिर तो। 30 रहने दो, 30+ आ रहा न्यू। हम्म। 13 अभी कितने का यार? मेरे पास 12 प्रो है ना। आपसे नहीं कह रहे हैं सुरेश जी। सुरेश जी आप परेशान मत हुई। हम लोग आपके लिए नहीं कह रहे। क्या हुआ? अमनदीप क्या सिंह। परेशान हो रहा है? वो बेचारे जंगल में है ना, तो वहाँ सेना में है, तो अभी वहां से अभी गिफ्ट कैसे दे। अभी सचिन सर मेरे को देख रहे हैं। जब सचिन सर लाइव आएंगे ना तो मैं सब सर से कहूंगी सर मेरा एट्टी गिफ्ट फोर लाओ बर्थडे थाउजेंड का पाना है है, आपसे। कोई बात नहीं, भी ले लेंगे। 2-3 गाज उड़ के ले लेंगे। हेलो राहुल चौधरी जी। हेलो। ज्वाइन कर लो हेलो आप। कैसे हैं आप? हेलो। कैसे हैं आप? दीदी मेरे बर्थडे पे जो है ना मुझे बहुत सारा सामान मिलता है। बहुत सारा इतने सारे तो कपड़े मिलते हैं मुझे। अरे केक कितने वाह, कटते हैं? बधाई। केक कितने? मेरे 5 केक कटते हैं, बस 5 बस। 1,20,000 का है, इतने का है बस। ओके। नहीं, 13 तो 84,000 का है शायद। हाँ 13,84,000 का है। हाँ। क्या बोल रही हो? ये 47 क्या? अरे नहीं। नहीं समझ में आ सिंपल रहा भैया, जी। तुम ना समझो ना। पुलिस खाकी लवर भैया अभी बने रहो। मैं आपको ऐड करूंगी अभी। आप लोग आप कौन लोग है? कौन है? हेलो। पुलिस खाकी ये लवर हम कोई भैया ना भैया बने रहो जिंदा मिलो। जागती आत्मा है। जी तुम तो ले ही लोगी। हम गरीब हैं हम कहाँ ले। अभी तो लिया सौ एक दिन आईफोन चाटा दूंगी तुझे हुक्का लवर। संदीप संदीप जी आप अपनी प्रोफाइल देखो। ये बातें आपको शोभा नहीं देती यहाँ पे कहने में। क्या हो गया? किसने बोला? मैं बरेली में हूँ। पूछ रहे हैं मैं आज कबारी कौन हो, शादी करोगे का? कह रहे हेलो हो? एवरीवन। हेलो। मैं बरेली में हूँ लेकिन आऊंगा जरूर बर्थडे में। थैंक यू। ओके। क्या बोल रहे हैं? मैं बरेली जय में हिंद हूँ मैम। लेकिन बर्थडे वाले दिन आऊंगा जरूर। जय हिंद मैम। गुड किसने नाइट। बोला? गुड नाइट। ये बोला है रुको एक सेकेंड। कमेंट नीचे हो हाँ मैं जाते हैं ना बरेली। दीदी? गुरविंदर गुरविंदर जी जल्दी ने जल्दी बोला जल्दी है। जल्दी चले जाते हैं। अच्छा और अच्छा हाँ सचिन भैया। सर ने बोला है। क्या कह रहे हैं अलका आप? ले दादा। अभी उनके पल्ले नहीं पड़ा। जय हिंद। सर मैं कह हेलो। रही हूँ। अरे ठीक वो है उनके, विनीत चौहान ने वो लिखा पुलिस इसलिए का अरे गुंडा उनको सुनाई नहीं दिया। सर। उन्होंने ना पता क्या किया होगा, फोन की जो होती है आवाज कम कर दी होगी। सीओ बैठी है, अब आवाज
ज्यादा क्यों, उनको पता ही नहीं चला भी बोला। ना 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 ना, सॉरी सॉरी सचिन सर, अगर बुरा लगे एक चीज कहूंगी, सुनाई नहीं पड़ा कि सुना नहीं। हाँ हेलो एवरीवन। हेलो। हेलो। सचिन सर, मैं कह रही हूँ मेरा बर्थडे आ रहा है तो मुझे बड़ा सा गिफ्ट चाहिए, बड़ा सा। गिफ्ट चाहे वो भाई खाली हो साहब, बीच में से। हर डिब्बा ही दे देंगे खाली। बड़ा सा ले आएंगे फ्रिज का डिब्बा, उसे को कर देंगे पैक और दे देंगे लाके, ले। भाई अरे पुलिस दादी खा की दीदी खबर, है भैया क्या जो आप लीजिए, प्यार से दे दो, एक रुपए की चीज दे दो, चाहे 100 रुपए की दे दो, या फिर एक आपका लाख की पुलिस दे दो, वाली गिफ्ट लेके तो गिफ्ट होता आंटी। है, चाहे वो 1 रुपए का हो भैया। वेरी चाहे गुड। वो कैंडी हो 1 रुपए की, सही है। कुछ भी हो, हाँ सही टॉफी हो, कुछ भी हो। कुछ भी नेहा, दे दो चलेगा। नया कुछ भी, चाहे डड्डू पैक करके दे दो। अरे कुछ भी ऐसे दे दो यार, बहुत गिफ्ट है ना, बढ़िया गिफ्ट में तो हूँ। इंसान कुछ भी दे सकता है। जिंदा और जागदा। गिफ्ट की मिली हुई चीज छोटी सी भी होगी ना तब भी खुशी मिलती है यार, अपने से आराम चाहे से। तुम दोगुना पैसा खर्च कराओ, और गिफ्ट में अगर सही छोटी सी भी चीज मिलती है ना, क्रिएचर भी मिलता है ना, तो खुशी होती है यार, सही मुझे है। गिफ्ट मिला। बुर्ज सही खलीफा, वो तो बुर्ज खलीफा देने के लिए तैयार, बेटा कौन है बुर्ज खलीफा। फ्रेंड्स टू ऑल फ्रेंड्स, आई लाइक हेलो। यूपी। जो आप बताओगे तो बता दो भैया, थोड़ा अपना देख वो डाल पूछ के रहे बता हैं दो कि मुझे। आप क्या गिफ्ट लोगे अलका। हाँ। जो नहीं तुमने भैया, कमेंट। नहीं आप कोई भी भैया अपनी मर्जी से कुछ भी भेज देना, मुझे बताना नहीं है। गिफ्ट बता के थोड़ी लेते हैं, वो तो आप दोगे हमें, क्या आए दोगे? हाय, सही बात है। दीदी, मेरे पास टैडी है, मेरे किसी एक खास इंसान ने दिया मुझे, 4 साल हो गए, मेरा ऐसे का ऐसे ही रखा है, वो मुझसे किसी को छूने भी नहीं दे। हाँ, सही है ऐसे यार। ही होना और चाहिए। और अभी पता, मेरी दीदी का बेटा आया ना, उस पर बैठ कर पूरे फर्श पर रगड़ा, गंदा कर गया, मुझे बड़ा दुख हो रहा था, यहाँ मेरे दर्द हो रहा था। राइट चंदेल दीदी, हाँ हाँ हाँ, राजपूत भाई, डॉक्टर मैं राजपूत आपका भाई को बहुत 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 बड़ा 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 फैन बड़ा हूँ। बड़ा फैन भैया हूँ। किसके फैन हो? इट्स नाम भी लिख देते, किसके फैन शिवांग। है। हेलो। फैन कूलर किसके, जिसके भी मुझे तो कूलर ये फैन हो तो प्लीज ब्लैक बता वाली दें। बहुत क्यूट लग रही है। आई? कौन लग रे? रही है पल, पलवी के ब्लैक पहना पल्लो, हुआ है। हाँ प्रवीण ने ब्लैक पहना है, प्रवीण। हाँ ओ हाँ बिल्कुल आप, प्रवीण, हाँ। वो ध्यान से कमेंट पढ़ रही है अभी। अब ध्यान जा रहा कमेंट पे प्रवी का। राम राम प्रिया सिस्टर ऑल, ओके। राम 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 भैया, राम। राम राम भाई। जरूरी नहीं है रोशनी। हैप्पी ताजमहल बर्थडे एडवांस, थैंक ताजमहल मत यू करना, एवरीवन। वो सभी कह रहे हैं लोग ताजमहल ही गिफ्ट दे देता, have a गिवेंट बेटी। वही वाला हाल हो जाएगा ना। हमारे पापा बताया करते थे कि ये बोले मैंने ना कि हम ताजमहल गिफ्ट देंगे, हमारे पापा बताया करते थे हमें कि दुनिया में ऐसे ऐसे लोग हैं कि फॉरनर आया कुछ सारा पैसा लेके बैग में, उसने कहा दिस इज वेरी ब्यूटीफुल, बहुत सुंदर है। तो हमारे इंडिया का एक आदमी बोला लोगे, हमारा ही है। कहा हाँ यस यस यस, उससे ये कर पैसे ले रही लिए है और बड़ी उसको बेच शक्ल। दिया, कह रहा ये साइन मैं कर रहा हूँ। अब वो बेचारा भागा भागा पुलिस स्टेशन घूम रहा है कि दिस इज माय, क्या क्या माय, कहे यू दिस इज ओके माय भैया, माय हैप्पी हाउस, लवर भैया, क्या ओके। माय भाई हाउस, जीतू। कि मैंने खरीद लिया है ये, तो कहे राधे बता रहा राधे। तुमको खरीद लिया है। सही है। ऐसे ही तो इंडिया में पड़े हैं कि किसी को भी नहीं हाँ, छोड़ते। अरे मेरे सामने की आपकी बात है, मेरे आपकी सामने की नॉट बात है, हाँ मैं बोलो, ऐसे पुलिस खाती पर भैया। बेटा, मेरे सामने की बात है, शॉप पर एक हम ऐसे खड़े थे, हम थोड़ा सामान ले रहे थे, वहीं पे एक कॉर्नर आया, माचिस को पूछ रहा था कितने की है, तो तब उस टाइम 50 पैसे की नहीं माचिस मिलती थी, 50 पैसे की। हाँ। हाँ छोटी डिब्बी उसने मिलती उससे थी। उसने उससे 50 रुपए ले लिए उससे। और मुझे ये चीज लगभग, मुझे उससे जब मैंने की, मतलब मैंने उससे बोला, मतलब मैंने उसको इंग्लिश में बोला दिस इज नो रॉन्ग, ओनली फॉर 50 पैसे, मतलब ओनली। तो फिर वो बोला कि 50 तक, तो फिर मैंने कहा 1 रुपीज 1 रुपीज, बोले 1 रुपीज, अपने कहा हाँ। तो बेचारा हो गए, तो फिर वो दुकानदार, जब तो उसने, मैंने उससे 1 रुपया दिलवा दिया उसको, और फिर वो चला गया, तो वो दुकानदार क्या कह रहा, क्या मैडम आ रहा था पैसा, मैंने कि पागल हो गए हो क्या, किसी का क्यों तुम बेफालतू में ले रहे हो।
सुनो कैसे दीदी, नहीं? अभी मेरे मेरे पापा, अभी जो ना मेरे पापा एडमिट थे मेरठ में, तो मैं जल्दी मैं यहाँ से ना बिलासपुर से मैक्स में बैठ के चली गई। तो मुझे पता है कि 30 रुपए लगते हैं, तो पता, और मैं परेशान थी, रो भी रही थी। तो कह रहा, मैं कहा कितने रुपए हो गए? तो कह रहा 50। मैं कहा तम चांटा पड़ेगा एक, तो मैं परेशान हूँ और मुझसे 50 रुपए मांग रहा। मैं पकड़ 30 रुपए निकलने से, मतलब वो सोच रहा है इन्हें पता ना हम पैसे क्या रुपए लगाए। मैं कहा 30 रुपए लगाए, हम 1 रुपए ना तो फालतू। ध्यान और रखिए। यहाँ पे लखनऊ में तो अक्सर होता है, पहले आप स्टेशन पे उतरी, आपको देख लिया कि आप बाहर से हो। थैंक यू, आपको थैंक आना यू। आपको आना बस 4 किलोमीटर दूर है, ठीक है। आपसे वो कहेंगे ठीक है बैठ लोगे, रिजर्व कर लोगे। वो वहीं पे घुमाता रहेगा, गलियों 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 हाँ, गलियों और खूब इतना घुमाएगा। लंबा लंबा लेके जाएंगे, इतना लंबा लेके हाँ, जाएंगे जो कि ऐसा लगेगा बहुत। और जो खूब बंदा इंसान घुमाएगा, होता है ना, उसको ज्यादा वो करते हैं वो। हाँ, खूब घुमा लेगा, खूब घुमा के वहीं पे लाके छोड़ देगा, फिर क्या कहेगा लाओ 200 रुपए। हाँ, मेरे साथ भी हुआ है। हाँ, लोग कहते हैं बुक करोगी क्या? बुक, मैं कहा हाँ, हम ना कर रहे, बुक ऐसे जाएंगे। हाँ कहेंगे बुक बहुत जल्दी बुक। पता दीदी, जाएंगे। ये कहते हैं कि हम तुम्हें अकेले को तो लेकर जाएंगे। मैं कहा भैया तू बारात को बैठा ले, हम वही देंगे पैसे जो चल रहे हैं। बारात को बिठा ले। वाह यार, अलका तुम्हारी बाइट वाली लैंग्वेज मैडम बहुत को अच्छी है। जानता हूँ, हम बाइट वाले दो। अब तो किस किस मैडम क्या को बोलूं जानते पुलिस हैं ठाकुर पर भैया, लखनऊ में नहीं ऐसा, बनारस में होता है, लखनऊ में बहुत होता है भैया। लखनऊ लखनऊ में में बहुत रह के होता है। आई हूँ। कहाँ नहीं चार होता बाग है में ये उतर जाओ, चार दीदी बाग में फौजी उतर जाओ, भाई से बात कर लो। पता हाँ चल जी जाएगा। फौजी भाई, अनुज भाई हमारे हेलो, भाई आप डॉक्टर SS राजपूत, आप सबको मैंगो थैंक यू। इट्स नितिन बाजरा चौधरी घेर हेलो। दी। बाजरा घेर दिया है मैडम, अच्छी बात है, आपने बाजरा घेर दिया। कहाँ घेरा है ये भी बता दो, कहाँ पे घेरा है। कौन सी मंडी में गिरा भैया बाजरा? ये तो पूछ रहे हो, कहाँ ये पे है घेरा कहाँ है। से अलका दीदी? जाट सबके सब है हैं? भाई। मिली नहीं हो क्या कभी उनसे? मिली नहीं हो? लखनऊ, अरे जाओ बिटिया, का कर रही थी लखनऊ इतने दिन से? का का कर रही थी इंस्टा पे इतने दिन से है? कितने दिन से? 4 महीने अलका हो गए, 4 महीने। अलका अलका ना मिली तो का कर रही थी इंस्टा पे इतने दिन प्लीज से? फॉलो मी, सो जाओ। अरे भाई नींद ना आ रही, क्या करे, 11 बजे से पहले नींद ना अलका के अलका के स्टेटस लगाते हम देखती नहीं हो का? देखते वो भी हैं टैग कर करके। कहाँ से है। वो भी टैग कर करके लगाते, तो वो टैग कर रहे मैं थे। हूँ मेरा होम डिस्ट्रिक्ट है अमरोहा, ये पूछ रहे। मुरादाबाद के अगल बगल। हाँ, अमरोहा मुरादाबाद के पास में। ढूंढो है ना, अगल बगल अगल बगल। हाँ गजरोला, हमारे लखनऊ का नवाब मेरा जो थाना लगता है ना दी, थाना वो मेरा गजरोला थाना लगता है। गजरौला। अलका दीदी तो comment ये अलका के वीडियो जरा देखो जाके, इसमें अलका की वीडियो में सबसे ज्यादा हमें अच्छे लगते हैं वो पीछे बैठे होते हैं भैया, इमरान भैया। इमरान भैया। इमरान भैया, इमरान अलका तो बनाती है वीडियो, अब इमरान भैया पीछे झांकते हैं, उनको समझ में हमें लगता नहीं आता है क्या नहीं आता। मतलब इतने इनोसेंट वो भैया लगते हैं कि हम तुमको क्या बताएं। वो वीडियो देखना जाके तुम इनकी। एक वीडियो में तो अलका उनसे कह रही है, एक वीडियो में अलका उनसे कह रही काम करो ना अपना, तो वो बेचारे तुरंत ही छोड़कर काम करने लगते। तो दीदी मेरे गांव के भैया हैं, बहुत अच्छे हैं। एक में बोल बहुत रही अच्छे है हैं। बदल गए, इसलिए मेरे गाँव बोल रहे हैं, तंग ज्यादा करते हैं, ड्यूटी ज्यादा करते हैं। एक वीडियो में ये भी बोला हुआ है अलका ने। ये कह रहे हैं भैया, कह रहे हैं नितेश भैया की वाइट वाली टी शर्ट वाली मैडम बहुत मासूम है, जब ये पंजाबी में बात करते हैं तो लोगों का चक्कर छुड़ा देती है। मासूम है तो सुन लो पंजाबी में तो बता दो। दीदी क्या नाम है वो पंजाब पुलिस वाली दीदी, आप यार कितनी क्यूट लगती हो यार। मैं आज तुम्हारी वीडियो दिखाई थी मीनू को, मीनू देख रही है, मेरी हाँ। फ्रेंड है पंजाब पुलिस में। यार दीदी तुम जो है ना वीडियो किसी से बनवाया करो, बिल्कुल मस्त करके एकदम पास है, कितनी प्यारी लगती है यार। मैं वो वाली जो वीडियो चलने वाली वीडियो बनाई है ना, औसम, क्या हाइट थोड़ा सा और थोड़ा सा और पास में बनाती, हाँ भैया क्या बोल रहे हो थोड़ा आप? सा और पास में आके बनाती, थोड़ा और मैं पास दीदी में। मैं
थोड़ा दीदी पंजाब वाली दीदी आ जाओ यार, मैं तुमसे मिलूंगी, बहुत मन है। आपके सामने मैं बोनी लगूंगी। अरे नहीं यार, ऐसा नहीं बोलते, आप भी खाकी पहनते हो यार, बनी बनी कर दीदी नहीं, दीदी मैं आपके कंधे में बैठ के चलूंगी। ऐसा कहूंगी मैं अभी इस मंथ के जैसे 1 मंथ के बाद हमें रेस्ट मिलती ना 8 दिन की, ये मंथ पूरा हो जाएगा और मुझे जुलाई में रेस्ट मिलेगी, मुझे मिलेगी 6 के बाद, फिर 8 दिन की रेस्ट। और कितने दिन मिलती है? 8 दिन। अच्छा, मतलब आप छुट्टी भी टाइम के हिसाब से लेती हैं? छुट्टी भी टाइम के हिसाब से देते एक हैं? मंथ में फिर 1 मंथ में कोई छुट्टी नहीं, कोई रेस्ट नहीं है। फिर एक हम जैसे 2 ऑपरेटर है, मेरे साथ का ऑपरेटर कर गया हुआ है, हाँ। मेरे साथ का ऑपरेटर वो लड़का बरनाला का है, मेरे उधर ही पड़ता है डिस्ट्रिक्ट गाँव की साइड ही, वो कर गया हुआ, वो अब 6-7 दिन लगा के आएगा, वो आ जाएगा। फिर नाइट अरे भैया काय का रिप्लाई दूं, पुलिस खाकी लवर भैया कुछ बोलो तभी तो रिप्लाई दूंगी मैं आपको। मेरा हार्दिक 90% डाटा गया। हेलो। वो तो मुझे देख लिया था जब घूमी थी ना, समझ गई थी मैं। मैं दूसरे फोन से आता हूँ, ले इसमें पड़ा है। उन्होंने कह दिया कि मैं इतनी लगूंगी, तो बस लो आ गया कमेंट कि मैं दीदी इनकी हाइट 5 फुट 10 इंच है, दीदी की हाइट। ओ गजब यार, तुम तो बहुत बड़ी हो यार। अब वो दीदी नहीं बोल रहे थे कि सभी 18 साल के, बट मैं 17 साल 8 मंथ की थी जब मैं भर्ती होगी स्पोर्ट्स कोटा में। अच्छा, स्पोर्ट कोटे से आए हो आप? 7 नेशनल गोल्ड मेडलिस्ट हूँ मैं, 4 नेशनल Oh my बास्केटबॉल गेम है, Oh my God. Wow. और बॉक्सिंग च मेरे 3 राधे राधे, गोल्ड विटामिन। ब्राउन मेडल्स। ग्रेट यार, ग्रेट। मैं 18 साल 1 महीने की थी जब मैं भर्ती हुई थी। मैं पहले होगी था 18 ना, स्पोर्ट्स वालों को छूट होती है ना 6 मंथ की। छूट होती है, हाँ 6 मंथ की छूट होती है। हाँ नहीं वैसे हमको तो 18 हम ही लोग होता है ना, अपने में तो 18 ही रहता है। हाँ, अपने में तो 18, हम 18 साल। और पता ना, एकदम एग्जैक्ट टाइम पे भी भर्ती आई थी, जैसे ही मैं 18 की हुई हूँ भर्ती आ गई। मगर बहुत सही। सही है। मैं सोच रही थी मेरा ही वेट कर रही थी क्या। और पता है, दूसरे फोन से आ रहा हूँ मैं, इससे लीव होके इससे आ रही हूँ अब, इसका डाटा आ गया। जाओ आ और जाओ आ अगर जाओ। और अगर पता है बेटा, 2 महीने पहले भी वैकेंसी आई होती तो मैं नहीं हो पाती, तो मेरी एज नहीं होती। वही तो, वैकेंसी का भी तो भरोसा नहीं कब आए। अब पता है 18 के तो हो गए, लेकिन वैकेंसी कब आए। हाँ वही तो कह रहा, 18 के हो गए, फिर पता नहीं अफसाना को vacancy ले कब। लेते हैं, अफसाना आ जाओ। वही तो कह रही अफसाना लिख रहा हूँ हम दिलो तेरे अफसाने बेकरार का, हाथों में हाथ लेके। क्या हो गया बिटिया, क्या हो गया? अरे हम नहीं लाइव चल चला रहा। रहे थे। हम तुम्हारे लाइव पे 2-3 बार आए, तुमने बड़ा अच्छा फिल्टर लगा रखा था, बड़ी सुंदर लग रही थी, तुम्हारे बाल बहुत गोल्डन लग रहे थे। हाँ हाँ, मैसेज, और ये टी शर्ट बहुत अच्छी लग रही थी अफसाना की। हाँ बहुत अच्छी लग रही थी, बहुत। उस पे वीडियो जरूर बनाना, जो भी फिल्टर लगाया था, ये टी शर्ट पहनना और वही फिल्टर लगाना जो लगाई थी। अच्छी लग रही। लेकिन ये ज्वाइन नहीं कर पा रही थी, किसी को बोल रही थी कि मैं ज्वाइन नहीं कर हाँ। पा रही। ज्वाइन नहीं कर पा रहे थे ना, उसमें हो नहीं रहा तुरंत। पुलिस खाकी लवर भैया डीएम कर दो, मैं डीएम में रिप्लाई दे दूंगी आपको। खाकी लवर भैया, तुम तैयारी कर रहे हो पुलिस की, तुम पहले तैयारी कर लो मत डट के। बहुत मैसेज करती थी मैं खाकी लवर। दीदी सच्ची में यार, दीदी आप बिटिया कहती हो ना, इतना अच्छा लगता है यार, बहुत ही अच्छा। थैंक यू यार, थैंक यू बच्चा। ऐसा लगता है कि हाँ किसी ने अब बिल्कुल यार अपने घर को की तरह बुला लिया हो बिटिया। सही में दीदी आप लाइव आती थी ना, मैं आपको देखती थी, आप सबको बिटिया बोलते हो ना। हाँ, हमसे जो भी छोटा है हमारे लिए तो बिटिया ही है। हाँ सुनो, एक वो देख नहीं रहे यार, एक हमारी बुढ़िया मैडम थी, तो हमें बुखार आया, तो हम कह रही मैम हम ड्यूटी नहीं आ पाएंगे, हमें बुखार है, तो बुला के हमें, तो हमारा टॉर्च लगा के हमारा मुंह देख रही थी कि हम सच में बीमार हैं कि नहीं, मगर देख लो। हाँ, उस दिन के बाद मैंने कहा कि आज के बाद आपकी एक बात नहीं मानूंगी, भले ही कुछ भी कर लियो मेरे साथ। हमारे कुछ नहीं जैसे मैं 1 महीने के लिए अपने लाइन में आई थी।
हाँ। एक महीने के लिए मैं अपनी लाइन में आई थी, 1-2 महीने। तो जो जितनी भी छोटी लड़कियां थी, मतलब जैसे आप लोगों के बैच के, आपके बाद की, मतलब हम उनका बहुत, मेरा आदत है थोड़ी सी कि मैं उनकी केयर करना, समझाना, जो चीज नहीं उन्हें वजह से पता। आज भी फोन करके, इतने साल हो गए, आज भी फोन करके पूछती, दीदू ऐसा हो गया अब क्या करूं, ऐसा हो गया अब क्या करूं। उनको इतना ट्रस्ट है हम पे कि दीदी हमें हर समस्या से निकाल लेंगी, इतना हाँ ट्रस्ट। तो दीदी सुनो, आपके जो बैच की लड़कियां दीदी है ना यार, उन्हें देखकर लगता है कि हाँ हम अच्छी जगह आए हैं। वो इतना समझती भी हैं और हमारी प्रॉब्लम भी एकदम सोल्व कर देती हैं। बहुत अच्छी लड़कियां हैं। हाँ सही हमारे में अगर जुड़ी होंगी तो, हमारे में जुड़ी होंगी तो नीचे देखो, जैसे आरती आरती, अगर किसी को प्रॉब्लम है, हाँ जाओ तुम बेटा, हम कर लेंगे, जाओ जाओ। हाँ तो कहती थी किसी से मत कहो, नेहा दीदी से कह दो, नेहा दीदी हैंडल कर ले। हम कहते हाँ कर ले, जाओ। तो इतना थोड़ा होना चाहिए। देखो इंसान की समस्याएं अगर हम आप नहीं समझेंगे ना, तो फिर कोई तो कोई इंसान बहुत पे ये ट्रस्ट दिखाने करना। लगते हैं ना कि हम तो बहुत बड़े हैं और हमसे ऐसे कह रही हैं, हम नहीं। हमारे बारे में कभी जानने की कोशिश करना, हम लाइव में ना हो तो पूछना, हमारे संग की जो लड़कियां आती हैं उनसे पूछना। वर्दी गिफ्ट कर दूं? भैया वर्दी नहीं, भैया वर्दी नहीं। बहुत वर्दी हैं इन पे इतनी वर्दियां हैं कि ये झुलत झुलत परेशान है। तीन हाँ चार है, चार पांच है। बेचारी झुलत झुलत परेशान है। रहने दो वर्दी मत। आप लोग पुलिस डिपार्टमेंट में हो, देखकर लगता नहीं। जी बहुत सही कहा आप। बिकॉज हम अभी बच्चे हैं ना, इसलिए नहीं। ये ठीक है। अब कभी मिलना चौराहे पे तो पता चलेगा। वैसे दीदी कितने मीटर में बनती है? 5 मीटर में बन जाती है ना अपनी वर्दी, है ना? हाँ हाँ बन जाती है। 3.5 4, हाँ आज आज 4। हमारे यहाँ योगी जी आए थे। उन्होंने घोषणा की थी कि बहुत जल्दी कांस्टेबल वाली भर्ती आने वाली, बहुत जल्दी। तो हाँ सब लोग हाँ, तैयार हो जाइए और तो हमारे नोटिफिकेशन आया डिपार्टमेंट तो में था, आपने पढ़ा आ नहीं? हाँ जाइए। आया था, चैनल आपने हाँ नोटिफिकेशन आया था, आपने पढ़ा नहीं? नोटिफिकेशन अभी तो आया थोड़े दिन पहले। पुलिस बिग फैन। हेलो, फिर क्या बोला? हाय मैम, पुलिस बिग फैन। कुछ भी भैया। अनुष्का। तुम्हारी जो समझ में आया ना खाकी लवर, वही भेज देना, अब मत पूछना। हाँ प्लीज। हम इतना पक गए, चाहे हमारे मुंह से निकला था ये। इतना पक गए हम। सो हाँ हमारी अफसाना को बहुत ठंडी लगती है भैया, ये कंबल में ही रहती है, एसी चलाती है ना। ये देखो अफसाना, क्या हुआ बाबू, इतना मायूस तो आप कभी अच्छी नहीं लगती। हेलो हाँ वही शांत ग्रेट है, लेडीज, क्या हुआ? इंडियन सफेद ग्रेट नहीं सोई लेडीज। अरे क्या बेटा? नहीं, अरे कुछ नहीं हुआ दीदी। चुरा अभी वाले को। अपनी लाइफ चला रहे थे ना, दो चार आए कुत्ते टाइप के, गाली देके उल्टा सीधा बोल रहे थे, तो उनका तो मैं काम है हराम बेटा। खोर। अरे बेटा, इतना अपसेट, को इतना लेके बैठ सोच के, गई। वो भी आप जैसी लड़की। सुनो सुनो, इतना अपसेट, इतना सोच, वो भी आप जैसी लड़की है, इससे तो उम्मीद नहीं था आपसे। वही तो, इग्नोर मारो, कह दिया तो कह दिया। नहीं, हम गाली दे दिए, हम वो गरिया वरिया के चले आए। कायदे से गरिया आए लाइफ के अफसाना, अकेले। आप इसलिए तो भोजपुरी में अगर गाली दे दूंगी ना। वेल डन, वेल डन, वेल डन। हम गाली दे अब हुई के ना आए हैं, बात? इसलिए हमको गुस्सा आ रही है। अफसाना, वेल आप तो डन। भोजपुरी में कह दो, गाली दे दो, कोई हम तो समझ ही नहीं पाएंगे तुमने क्या कह दिया। अच्छा, तुम हम दी कुछ भी कह गाली। दो। भोजपुरी में देखो, हाँ समझ पाबू की ना? ना। समझ हम लेंगे, समझ हमने लिए, अरे हम रहने सुन दो, रहे सब हैं, समझ हम जाओगे। समझ लिए, हम समझ जाओ। हम भी समझ जो जाएंगे। पता है कहोगे। दीदी, ट्रेनिंग में ना आपकी साइड की लड़कियां थी हमारे साथ में, तो वहां से आपकी तरफ जो है ना, पता नहीं कुछ बनाते हैं, चूड़ा बोलते हैं, पता नहीं क्या बोलते हैं खाने चूरा को। नहीं, चूरा नहीं, हाँ बाटी बोल रही है, बाटी। अच्छा अच्छा। बाकी तो हम वहाँ की लड़कियां थी सुल्तानपुर की, तो हम उनको चुरा चुरा के खा जाते थे। जैसे लंच में आते थे ना, ट्रेनिंग में लंच में, अरे तो चूरा, सबका इतना चूरा इतना चूरा। निकाला और पॉलिथीन में करा और खाते चले गए। पैंट में रख लिया कुछ, खाते चले गए। वो और कुछ बोल रही थी दीदी, बाकी थोड़ी नहीं बोल रही। हाँ ये चूरा बोल रही है, जो लैया चना हाँ नहीं बनाते हैं हाँ हाँ, पूरब वही के लोग, लैया भेलपुरी चना। भेलपुरी। हाँ हाँ, वही वही। हाँ प्योर भेलपुरी क्या मस्त लगती है। प्याज डालो, टमाटर डालो, और धनिया पता मिर्चा सब काट लो, है यहाँ नींबू डाल लो। हैदराबाद, यहाँ दीदी भूजा मिलता है, वैसे ही जैसे अपने यहाँ भेलपुरी ये मिलती है, भैया तो यहाँ पे कंबल भूजा बिना। मिलता है, बहुत अच्छा। और उसमें हरी मेरे यहाँ पे नहीं चटनी। मेरे इधर कभी नहीं बनता है, मेरे इधर कभी नहीं बनता दीदी।
हम बता रहे हैं बिटिया, अलका बेटा, अलका बेटा, कल शाम को आप एक नाश्ता बनाना, नमकीन ले आना, सब तरीका की पापड़ी वापड़ी, लैया लैया चना सब मिला के इतना कटोरी कर लेना, हाँ गरम गरम कुरकुरा लाना, और फिर उसमें टमाटर काटना, प्याज काटना, हरी मिर्च काटना, धनिया काटना, फिर अमचूर डालना, और फिर नमक डालना और नींबू डालना, फिर सबसे लास्ट में नींबू डालना, फिर खाना। फिर तुम हमें याद कर लो ना, तो देख लेना तुम हमें सब तुरंत हमें याद करोगी। बनाएंगे। मजा आ जाएगी खा के। हेलो दीदी, बनाएंगे दीदी, कल बनाएंगे पक्का। मेरा भेलपुरी मेरा फेवरेट है बहुत, वो बहुत अब जब भी हमको बड़ा अच्छा लगता है। बाबा जी का छुरा खाओगी? बाबा जी का का खा लो छुरा खाओगी? क्या बोल रहा है ये गधा? सुबह मैं जरूर करूंगा नाश्ता, बिल्कुल क्या मिश्रा है 94 क्या बोल रहा है ये? कुछ होगा इसका। लगा मत चुरा चुरा के खाया कर, गंदी लड़के। पता दीदी, मैं घर जाती हूँ ना, मैं घर पे जाती हूँ तो मेरी घरवाली बोलती है, मेरे आस पड़ोस की, अलग तुम्हारे छोटे वाला घरवाली छोरा कैसे बोलती बांधती है? हो? तुम्हारे घरवाली भी है? ओ माय गॉड। हमारी हमारे हमारे गांव में हमारे सब, हमारा रिश्ता जो ना ऐसा आ रखा है, मेरी सब भाभी लगती हैं, भाभी सब लोग, मतलब कोई चाची नहीं है। मेरी एक ही चाची थी, वो बेचारी एक्सपायर हो गई, तो और कोई चाची नहीं है, बस भाभी सब लगती है। तो कहें अलग लाइव में आके आंटी बोल दिया करो। हाँ फिर तो फिर कोई गुस्सा आएगा इससे नहीं, भी क्योंकि छोटे बाल थे मेरे। दीदी बिटिया बोलती है। दीदी ओके बिटिया बोलती सिस्टर, गुड नाइट, कल मिलते हैं लाइव पर। ओके भैया, गुड नाइट। है। हम लोग यहाँ चाची अच्छा ये बिटिया बताओ, बोलती है। अलका बिटिया तुम अपना जूड़ा कैसे बनाती हो? मैं देखो, मैं दिखाती हूँ। हाँ अब अलका दिखाएगी, पहले मेरी तरह अफसाना दिखा दो। दिखाएंगी, अब अलका दिखाएंगे। अफसाना नहीं, दिखाई थी वीडियो में, अब अलका। अलका मैं दीदी तो किस बना तरह के की दिखा है? रही। दीदी पता है, मैं अपने बालों में हेयर पिन भी नहीं लगाती कभी भी, और मेरा मेरा जो ना हेयर स्टाइल पफ लुक में ही आ जाता है। अच्छा हाँ लो, मुझे ना हाथ में बहुत तेज से और कर मैं रहा है। सबसे सबसे मेन चीज, मैं कभी बालों में कंघा नहीं करती अपने, कभी भी। है हाँ, कभी भी मैं कंघा नहीं करती, ऐसी मेरे बाल ऐसे निकल जाते। तो तुम ऐसे सुलझाती कैसे बेटा, जब नहा मतलब बाल धोती हो तो? मेरे बाल हिलजते ही नहीं है, देखो ऐसे ही गजब निकल यार, जाएंगे। गजब यार। मैं ऐसे ही बांधती हूँ। कभी नहाती नहीं है अलका? जब भी ड्यूटी जाऊंगी ना, अगर दिन में 4 बार जाऊं 2 बार जाऊं, हमेशा नहा के ही जाती हूँ मैं। नहीं, हंसी कर रहे हैं। क्यों दीदी? ये बाल ये नहीं लो, झाड़ती हूँ, कंघा नहीं करती हूँ। ये लो, ये बना जूड़ा इनका, ये लो अरे पोनीटेल मैं बन गई। ऐसे करके ना, मैं अपने बाल थोड़े लूज कर देती हूँ, तो मेरा पफ लुक आ जाता है, ढीला यहाँ करके बस। छोटी थोड़ी सी इधर पहन डालो। गजब गजब। बड़े तो बड़े बहुत बाल ज्यादा मुझे पसंद नहीं है दीदी, मैं हमेशा हमेशा छोटे ही बाल रखती हूँ अपने। नहीं सही है, सही है। सबका अपना अपना टैलेंट है, इनका अलग है, अफसाना बिटिया का अलग है, और मैं इनका तो तो इतना ज्यादा झाम लगाती हूँ कि अगर हमको आधा घंटा पहले तैयार होना पड़ता है, लेकिन बहुत फास्ट नहीं तैयार सही होती हूँ। है। 10 हाँ नहीं, मैं सबसे पहले मैं सबसे पहले पहले पहनती हूँ शूज। बाबा बनियान पहनने के बाद जूड़ा बनता है, तब वर्दी पहनते हैं। बाबा बनियान जानते हो ना? हाँ हाँ। हाँ बिल्कुल। है ना? पहले शुरू शुरू ट्रेनिंग में आए, सब कहे बाबा बनियान, हम कहे ये कौन बनियान है? वर्दी पे सही रहेगा बाबा आरती बनियान। आई है, आरती, हेलो आरती। ले ला आरती का, ले ला। ले लो, हाय आरती, हाय आरती बच्चा। आँखों में दिल दिया है ओह, तेरे। आरती चली गई, आज टाइम नहीं होगा। आएगी नहीं आएगी, अभी आरती थोड़ी देर में तो आएगी। है। आएगी आएगी आएगी, अभी आएगी, अब एक बार देख गई ना, अब अपना काम अच्छा, निपटाएगी फिर आएगी। सचिन
ये जब ट्रेनिंग में आए सचिन ना, सचिन सर अभी हम भी अपनी सर लाइफ कंटिन्यू देख रहे हैं। दीदी, देखो सचिन जब सर हम ऐसे ही ट्रेनिंग बैठे में हैं। आए ना जुलाई में, हमारा था 11 तारीख को बुलाया गया था पुलिस लाइन। अरे दीदी ना, मेरा मुझे ऐसे लगा मैं घर जाने को मिलेगा मुझे, फिर आए, फिर गए ही नहीं, फिर यही सब कुछ लेना पड़ा, घर जाने को मौका ही नहीं मिला। फिर वही त्योहार था, वो दीपावली क्या था, तब वही छुट्टी मिली थी 3 साढ़े 3 महीने में बीच हाँ, में। ये चीज हमने भी देखा। अभी हमारे बैच वालों को जैसे ट्रेनिंग करने के बाद 7 दिन दे दिया था, 7-8 दिन। लेकिन अब जो बच्चे ट्रेनिंग करके आए, जैसे हमारी सिस्टर भी आई थी, उसको भी वहीं से वहीं भेज दिया, जाओ वहां करो जाके ड्यूटी। मतलब हाँ, छुट्टी हाँ, ही नहीं दिया। बड़ा अजीब हमें भी सा नहीं लगा दिया था, ना। हमें भी नहीं दिया। पर हमें मिला था अफसाना, छुट्टी मिली थी। जैसे हम ट्रेनिंग कंप्लीट करके आए तो हमें 5-5 दिन की मिली छुट्टी, और हमें दीपावली को भी 5 दिन की मिली थी। नहीं तो आपको मिली तो विभाग के वहां से होगी ना, जहां पर आपकी पोस्टिंग हुई होगी। हाँ हाँ, और मैडम ने ना हमारी एक दो दो लड़की करके भेजा था। पहले तीन तीन चली गई, 3 आ गई, फिर गए, ऐसे अच्छा, करके। और हम लोगों को ट्रेनिंग से वो छुट्टियां हमारी काउंट नहीं हुई थी। वो 7 दिन आप काटो, जाओ, 7 दिन दीदी, का समय दिया। ये वाले पिलो को मेरा 1 साल हो जाएगा। 1 जुलाई को मैं बर्थडे पे आया था। देखो क्या लिख रहा है बेटा, ओहो। इधर से तो उल्टा दिख रहा सारा, क्योंकि आपका इस फ्रंट पे। इस कैमरा पे है। लिख रहा है, हैप्पी हाँ। बर्थडे माय लव, एवरी डे विद यू इज। दीदी, नेहा दीदी। अभी हाँ। दोबारा बता दी। इस हाँ। पे लिख रहा है, हैप्पी बर्थडे माय लव, एवरी डे विद यू इज स्पेशल, बट टुडे इज एक्स्ट्रा स्पेशल बिकॉज इट्स योर डे माय लव, विद ऑल माय लव एंड दिस इज जस्ट फॉर यू। हाय हाय, हाय हाय। बड़ा संभाल के रखा गया है। हाँ। नेहा यार ये दीदी। खराब ही नहीं होता, बहुत अच्छा है। नेहा दीदी, हाँ। हाँ कह रहे बिटिया। अलका का बैच कौन सा है? ये तो भैया अलका का बैच के पीछे परेशान रहती हैं दीदी। ये जो सिस्टर हैं, ये बैच कौन सा है बताएंगे तो। दीदी, डीएम में बताएंगे, डीएम में बताऊंगी, ठीक। ओके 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 ओके। नहीं, पूछ रही हूँ ना मैं, कौन से बैच में छुट्टी मिली थी? मेरे बैच में ये नहीं हमें मिली, लगता है इसके बीस बैच में इक्कीस मिली बैच थी। की है, 21 बैच की। हाँ, अच्छा, सही। हमारी सबसे बुढ़िया है इसमें, बुढ़िया तो हमका बैच का की। कहियो दादी अम्मा, हमका का कहियो दादी हाँ, अम्मा। तो वो तो हम बोलते ही हैं आपको दादी। एक दिन याद है ना, कमेंट में जब हाँ। कहा था आपको बाबा क्या कह रहे थे, दादी तो हाँ। आपको कहा था हाँ बाबा हाँ, कहेंगे हम बच्चा इसको। बच्चा बोल रहे